रविवार का दिन जलगाँव के लिए बहुत ही अजीब व गरीब रहा हत्या आत्महत्या और हत्या का प्रयास और कुछ एक्सीडेंट इस तरह से सिविल हॉस्पिटल में जलगांव जिला सामान्य अस्पताल में आज हजारों की भीड़ लगी रही आप देखेंगे कि किस तरह से यहाँ पे बहुत सारी एम्बुलेंस खड़ी है आ, बहुत सारे पुलिस यहाँ पर लगे हुए हैं क्योंकि कुछ आत्महत्या के मामले सामने आए हुए हैं हत्या का मामला सामने आया जाहिर सी बात है दोनों ही पार्टी काफ़ी गुस्से में थी एक और सबसे हैरानी वाली बात है कि ये महज संयोग हो सकता है कि तीनों भी क्राइम के जो मामले हैं वो जलगांव एम पुलिस स्टेशन हद्दी के थे पहला मामला जो दोपहर में सामने आया वो बिलवाड़ी में सामने आया है बिलवाड़ी में एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई बताया जा रहा है कि सामाजिक विवाद गोपाल समाज और पाटिल समाज इनका कोई शाब्दिक और सामाजिक विवाद था जो पिछले कई दिनों से कई वर्षों से चल रहा था उसका एक बुरा परिणाम ये हुआ कि एक व्यक्ति की हत्या कर दी गई जो मृतक है उसके रिश्तेदार नातेवाइक और उसके समर्थक यहाँ पर बड़ी संख्या में जमे हुए हैं और उन्होंने सीधे तौर पर कहा कि हमें इंसाफ चाहिए न्याय चाहिए और न्याय भी इस तरह से चाहिए कि खून का बदला खून यानी मुर्दा पल्डा मुर्दा उचलू इस तरह की भाषा इस तरह का गुस्सा उनके परिजनों ने जाहिर किया है इसी तरह का दूसरा एक मामला सामने आया एम पुलिस स्टेशन हद्दी में अर्थात नाथवाड़ा जो इलाका सिंधी कॉलोनी और पंचमुखी अनुमान के बीच में आता है वहाँ पर यह मामला हुआ एक व्यक्ति ने आत्महत्या की उसके बाद उस व्यक्ति के समर्थक और उसके कुछ विरोधक इनमें भी कुछ झगड़े का मामला हुआ कुछ गाली गलौज हुई एक दूसरे को धमकियाँ दी गई जिस वजह से काफी तनाव रहा बताया जा रहा है कि कुछ इस मामले के बाद आपस में और कुछ वहाँ पर झगड़ा हुआ कुछ मारपीट हुई कुछ और लोग इसमें घायल है उसी तरह से तीसरा मामला हुआ वो भी एम से पुलिस स्टेशन की हड्डी में अर्थात रामेश्वर कॉलोनी में जहां पर एक युवक पर बुरी तरह से सर पर वार किए गए उसके गर्दन पर वार किए गए बताया जा रहा है कि युवक की हालत बहुत ज़्यादा गंभीर है उसके लिए प्रार्थनाएँ की जा रही है परिजन है रिश्तेदार है वो भी काफ़ी गुस्से में है और आरोपियों को पकड़ने की मांग कर रही है ये भी पुरानी रंजिश का मामला बताया जा रहा है मराठी में जिसे हम पूर्व वहमनस से कहेंगे उस तरह का ये मामला है इस तरह से ये तीन अत्यंत गंभीर घटना है हत्या आत्महत्या और हत्या का प्रयास इस तरह से आज दोपहर से रविवार के दोपहर से एम हद्दी में और यहाँ पर सिविल हॉस्पिटल में बहुत ज्यादा तनाव देखा जा रहा है भले ये शांतता हो लेकिन ये तनावपूर्ण शांतता ये चिंगारी कब ज्वाला का रूप लेंगे कुछ बोल नहीं सकते हैं बहुत ही क्रिटिकल परिस्थितिया है जलगांव शहर में जलगांव जिले में हत्याओं का सिलसिला लगातार जारी है पता नहीं ये हत्याओं का बदस्तूर सिलसिला न जाने कब और कहाँ जाकर थमेगा लेकिन आज तो बात ये है कि पिछले एक महीने में जलगांव जिले में एक के बाद एक हत्याएं हुई है आत्महत्या बड़े पैमाने पर हो रही है डायरे से बातें आत्महत्याओं के लिए हम पुलिस को दोष नहीं दे सकते हैं लेकिन जिले की जो कायदा और सुव्यवस्था बिगड़ गई है ये बहुत गंभीरता का विषय है बहुत से लोग पुलिस के ऊपर ये आरोप कर रहे हैं कि पुलिस ने ध्यान देना चाहिए किस तरह से हथियार आ जाते हैं किस तरह से चाकू से वार हो रहे हैं किस तरह से गाउटी कट्टे हर जगह पर मिलते हैं जिस तरह से चने फुटाने बेचे जाते हैं उस तरह से गाउटी कट्टे जलगांव जिले में आ गए और हैरानी वाली और सबसे ज़्यादा चिंतन मंथन करने वाली बात यह है कि जितने भी आरोपी होते हैं ये पंद्रह से पच्चीस या तीस की उम्र के बीच में होते इस आयु के बीच में होते ये बहुत गंभीर मसला है कि हमारी युवा पीढ़ी हमारे तरुण हमारे तरुणा ही कहा जा रही है किस तरह से सोशल मीडिया ने किस तरह से इंस्टाग्राम ने किस तरह ने अलग अलग वेब सीरीज़ ने हमारे नौ युवकों के मन में नौजवानों के दिलों में जहर भर दिया है और ये जो जहर है सोशल मीडिया का इंस्टाग्राम का समय समय पर बाहर आता है जो किसी की हत्या किसी की आत्महत्या तो किसी को आत्महत्या के लिए उकसाने वाले मामले सामने आते हैं आपको बता दें कि एम पुलिस स्टेशन की हस्ती होने के कारण एम के सभी पुलिस लगभग सभी पुलिस अलग अलग जगह पर तैनात किए गए हैं कुछ बताया जा रहा है सूत्रों के हवाले से बात आ रही है कि एम आर पुलिस स्टेशन के जो पुलिस निरीक्षक है बबन आवाड वो छुट्टी पर गए हैं जिस वजह से ए -पी और पी एस आई इनकी तरफ चार्ज दिया गया है वही सारे बागडोर संभाल रहे हैं डीवाईएसपी नितिन दणापुर साहब जो कि हालिया दौर में जो एस बने हैं वो भी आते ही तैनात हो गए हैं एडिशनल एस अशोक नखाते और एस डॉक्टर महेश्वर रेड्डी ये भी सभी मामलों पर ध्यान रखे हुए है वारदातें बढ़ रही है और रोकथाम का प्रयास किया जा रहा है घटना स्थल वारदात के जो स्थल है रामेश्वर कॉलोनी वहाँ पर बड़ी पैमाने पर पुलिस तैनात है बेलवाड़ी जो कि मेडिसो पुलिस स्टेशन के हदि में आता है उस गांव में भी बहुत बड़ी संख्या में पुलिस तैनात की गई है शीघ्र कृति दल राइट कंट्रोल पुलिस आर बड़े पैला में पर तैनात है और आशा की जा रही है कि ये जो मामला है ये बहुत ही गंभीर मामला है लोगों के मन में गुस्सा है आक्रोश है लोग शोक संतप्त है जिनके घरों में मौत हुई जाहिर सी बात है वो लोग किसी के नियंत्रण में नहीं होते और उन्होंने न्याय की मांग की है कि खून का बदला खून होना चाहिए और जब तक के आरोपियों को पकड़ा नहीं जाता उनके साथ नहीं होता जब तक के इन लोगों ने कहा है कि हम लाशें नहीं उठाएंगे फैान अहमद इंडिया कुठल्या गावातली घटना आहे काय काय प्रकरण घडलेलं भांडण झालं होतं त्यांचं भांडण झालं होतं कोणीच नसतं ना डायरेक्ट आमच्या माणसाला आहे ना एकनाथ निंबाजी गोपाळ त्यांना डायरेक्ट जागेवर मारून टाकलं त्यांनी रोहित काही आमचा काहीच वाद नाही जाती हे करतात ते आम्हाला गोपाळ बुवा तुम्ही आम्ही पाठीत एक बुवा असं सांगतात ते आम्हाला हा आम्हाला घाबरतात बा तुम्ही ते आम्हाला असं आमच्या जातीविषयी करतात ते वापर म्हणजे आता बी एक शिरेशे शीरे बाकीच नाव काय एकनाथ निंबाजी गोपाळ काय करायचे ते शेती काम करायचे आज दुपारी घडली का घटना काय वाद वाजता काय वाद झाला होता काही माहिती त्यांचं माहिती त्यांना माणूस आम्ही आलो पाहायला द्या जागे तुमच डायरेक्ट जागेवर मरेल होता तो मरे आणि एक सिरे सी आता डायरेक्ट मर्डर ते कर काय करणार मर्डर कोण टाकलाय कोण होते लोक आरोपी वगैरे आता आरोपी कोण होते काय लोकात लोक जमाली शिरे

त्याच्यावर सरकारने किंवा पोलीस प्रशासनने त्याच्यावर कारवाई केली पाहिजे आमच्या समोर न्याय मिळला पाहिजे किंवा जे व्यक्ती मारले सरकारला पावडे टाकली मुलांना त्याच्या आम्हाला न्याय मिळाला पाहिजे

दिसलानी पाहिजे आम्हाला वो दिसला नाही पाहिजे फक्त माझा एक रिक्वेस्ट आहे तो दिसलानी पाहिजे आम्हाला त्यांनी उशीरला दिला हो दिसलानी पाहिजे ज्या दिवशी तो दिसेल त्या दिवशी त्या दिवशी समजून टाकू त्याला समजून टाकू तुम्ही येऊन गेला नाही तर आम्ही पब्लिक ला मारू शकतो तुम्ही आले का मारू शकतो त्याला मारू शकतो काय ते मारू शकतो काय रे का तो बाहेर जाऊ ना त्याला की या गावात गोपाळ लोक दिसले मी परत दिसतो आणि तुमच्या गावाचे नाव सांगा म्हणजे त्याचे नाव सांगा आणि कुठे झाला काय झाला बिलवाडी गावामध्ये दादा माझ्या बहिणीचे मुलं पण राहतात माझ्या बहिणीच्या नवऱ्यावर माझ्या बहिणीच्या मुलावर या लोकांनी खूप अत्याचार केला आणि माझ्या बहिणीचा लाना सासरा यांनी डायरेक्ट जीवनशी मारून टाकला आम्हाला असा न्याय पाहिजे की आम्हाला कुणच्या बदला कुण पाहिजे आमच्या गोपाळ समाजामध्ये आम्हाला काहीतरी निर्णय द्या कशावर हो वाद झाला होता वाद फक्त समोरचा माणूस असा गली झुकला